हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। मैं हूँ वीडियो क्रिएटर बुलबुली मंडल। आ गई हूँ एक और नई चैलेंज वीडियो लेकर आप लोगों के सामने। आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे हैं, हम भी बहुत अच्छे हैं। तो मैं आज क्या वीडियो बनी हूँ आप लोगों को शायद थंबनेल देखकर पता चल ही चुका होगा। आप लोगों ने मुझे कमेंट किया था कि पिगी नोज़ वाला चैलेंज लेकर आओ, तो मैं आज वही लेकर आने वाली हूँ। तो गाइस प्लीज़ वीडियो से जाने से पहले मैं बोलना चाहूँगी कि जो भी मेरे चैनल पे नए हो प्लीज़ गाइस सब्सक्राइब कर देना और लाइक कमेंट शेयर करना मत भूलना। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं। तो गाइस आज का जो चैलेंज है पिगी नोज़ वाला, मैंने पहले कभी ट्राई किया नहीं है, तो गाइस प्लीज़ बताना कैसा बना है। फर्स्ट टाइम ट्राई कर रही हो गाइस, प्लीज़ बता देना कमेंट में ये कैसा बना है। अगर कुछ गलत हुआ तो भी बता देना गाइस। मतलब पिगी जैसा करना पड़ता है वो पम्स तो करना पड़ेगा गाइस। मुझे तो बहुत हंसी आ रही है गाइस। आप लोगों को कैसा फील हो रहा है आई डोंट नो, प्लीज़ बताना गाइस। नाक बहुत जलता है गाइस ऐसे करने से। क्या गाइस आप लोग बिना क्या क्या वीडियो बनाने के लिए बोलते हो। मेरे नाक तो सच में बहुत जल रहा है गाइस। मैं और नहीं कर सकती गाइस, सच में बहुत दुखता है। मुझसे और नहीं होगा। चलिए गाइस, ये था मेरा आज का चैलेंज वीडियो। आप लोग भी घर पे ट्राई कर लीजिएगा। मेरा आज का वीडियो कैसा बना है गाइस प्लीज़ कमेंट करके बताना। और आप लोगों को और कौन कौन सी वीडियो चाहिए गाइस प्लीज़ कमेंट करना। मैं आप लोगों के लिए वही सब वीडियो लेकर आऊँगी। और गाइस कुछ ऐसे वीडियो मांगना मुझसे कि मैं अकेले ही कर सकती हूँ। तो गाइस आज के लिए इतना ही काफ़ी था। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।